Hello everyone, welcome once again on my YouTube channel Taste on Plate with Gauri। आज हम बनाने जा रहे हैं एक और हेल्थ ड्रिंक। जैसे पहले आपने देखे होंगे मेरे वीडियोज़ में, मैंने पहले भी काफ़ी हेल्थ ड्रिंक्स बनाई हैं जो कि वेट लॉस के लिए और ओवरऑल इम्यूनिटी बूस्टर रहती हैं वो हमारी। उसी सीरीज़ में मैं एक और एडिशन कर रही हूँ विच इज़ जिंजर टर्मरिक वाटर और यू कैन से टर्मरिक टी। उसके लिए हमें चाहिए कच्ची हल्दी की एक छोटा टुकड़ा। आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है तो हमारी जो ड्राई हल्दी होती है उसकी गांठ, अदरवाइज़ आप हल्दी पाउडर ले लीजिए। ये केवल विंटर सीजन में मिलती है, तो तब अगर आप स्टोर कर सकते हो थोड़े दिन तो वो बेटर रहेगा। और अदरक का एक छोटा टुकड़ा एंड अ ग्लास ऑफ वाटर, दैट्स इट। सबसे पहले हम एक गिलास पानी पैन में डाल देंगे और साथ में जो अदरक था उसे कद्दूकस करके डाल देंगे और हल्दी उसे भी हम कद्दूकस करके डाल देंगे और इसको अच्छे से हम बॉईल होने देंगे। ये अच्छे से बॉईल हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है, तो अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम इसको छान लेंगे। देखिए इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें हल्दी और अदरक की, सारे फ्लेवर्स इसमें आ चुके हैं पानी में। तो लीजिए, देखिए कितनी जल्दी हमारी टर्मरिक टी इज़ रेडी। ये आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करने में हेल्प करेगी, आपके वेट लॉस में हेल्प करेगी। सर्दी, खांसी, गला खराब, गले में खराश, सूखापन, इस सभी तरीके की प्रॉब्लम से आपको हेल्प मिलेगी ये गर्म पानी पीने से। ये आजकल कोरोना इतना फैला है तो हम सबको एडवाइस दी जा रही है कि गर्म पानी पीजिए। तो एक नॉर्मल गर्म पानी पीने की जगह अगर हम ये हल्दी और अदरक का पानी पियेंगे तो ये हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, इससे हमारी इम्यूनिटी और गले की सारी प्रॉब्लम्स एक साथ दूर हो जाएंगी। डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई YouTube चैनल टेस्ट ऑन प्लेट विद गौरी।